कोशिश करें कि आपके कानों तक वो बातें ना आए जो लोग आपकी गैर मौजूदगी में आपके बारे में करते हैं। यकीन करें, अगर आपको पता चल जाए कि मुंह पर अच्छे बनने वाले आपके पीछे क्या कहते हैं, तो लोगों से आपको नफरत ही हो जाए। यहाँ कोई भी काबिले एतबार नहीं। आपकी तारीफ होगी तो उसे खामोशी से सुनेंगे, आपकी बुराई होगी तो उसे तेजी से फैलाएंगे। आप कितने भी अच्छे हो जाएं, लोग बात करने से बाज नहीं आते। और जरा सी आपने किसी के मिजाज के खिलाफ बात कर दी, उस दिन आपकी सारी मोहब्बत, सारा खलूस, आपका सारा मान इकट्ठा करके आपके मुंह पर मार दिया जाएगा।